तरह गोली लग गई। तेरी वजह से मरवा दिया जानबूझ के। मुझ पे झूठा इल्जाम मत लगा। मेरी बात सुन डार्लिंग, तुझे रिपेयर होने में कितना टाइम लगता है? रिपेयर होने में ऊपर वाले के अगल बांटते समय कहाँ बकचोदी कर रहा था? मैं ठीक हूँ। तेरी ये मजाल, पीले पेड़ के पिलपिले पपीते, मुझे कैसे पता कि ये सैंपल रिपेयर नहीं होता? मैं कोई हकीम हूँ क्या? वो देख, डोनट का ठेला किसी हॉस्पिटल से कम नहीं है, वहाँ दवा पट्टी मिल ही जाएगी। नहीं मिलेगी। मैं तेरी रक्षा करूंगा। नहीं करेगा। लंबी सांस ले। अब रुक क्यों गया भैया? हमें सांस लेने देगा या नहीं? पाँव में चूड़ियां पहन रखी है क्या? सारा बोझ मैं उठा रहा हूँ क्योंकि मुझे लकवा मार गया। यार प्रॉब्लम सबको होती है, रोना बंद कर। तू जिएगा, मुझे देख। नाइस बोल, बोल दे। मैं जीऊंगा। गला फाड़ के बोल।